अस्सलाम वालेकुम मिस्टर इलेक्ट्रॉनिक में खुशामदीद। आज हम आपको हाई वोल्ट का बताएंगे। इसमें मसला ये आ रहा है कि ये ऑन नहीं हो रहा। ये मैंने इसकी तार भी लगाई है, इसको ओपन किया हुआ है। ये देखिए, इसको ऑन करते हैं और इसका फ़ैन जो ना वो चल नहीं रहा। आपको यहाँ भी चेक करवाता हूँ। ये इसकी तारें हैं। वालेकुम सलाम जी। इसको अनप्लग करते हैं, चेक करवाता हूँ आपको। सबसे पहले इसका फ्यूज चेक करेंगे। जी फ्यूज तो बिल्कुल ठीक ही लग रहा है, बाकी बाद में मीटर से चेक करेंगे इसको। इसका बटन तारे वगैरह भी ठीक है। अंदर से कंडीशन तकरीबन सारी ठीक ही नज़र आ रही है। इसके राड चेक करेंगे। राड देखें, इसके 4 राड लगे हुए हैं। राड भी ठीक है जी। अब इसको कंटिन्यूटी भी रख के इसकी मेन तार और इसको फ्यूज़ को चेक करेंगे। ये नहीं, फ्यूज़ मैंने निकाल लिया इसका। यहाँ से ये फ्यूज़ चेक होगा। वो देखने में सही है, पर मीटर में ना वही हो रहा, ख़राब है फ्यूज़। इसकी मेन तार चेक करेंगे। ये ना, ये इसकी तार ठीक है। दूसरी साइड चेक करेंगे। ये देखें, स्टार्ट की थी। ये ले जी फ्यूज़ मैंने इसके अंदर तार लगा कर इसको चेक करते हैं। ये ले जी फ्यूज़ लग गया। अब चेक करते हैं। ये मैं ऑन करने लगा हूँ, फैन दे मार। ये लिए ऑन हो गया। ये देख सकते हैं, लाइट हो गई, अंदर हो गई ऑन। इसको चेक करेंगे, इधर फोकस कराएं तार पे। ये लिए हाई वोल्ट हमारा ठीक हो गया। ओके, 1 हो गया जी। इसको करेंगे बंद।